आपके पास Realme 11 सीरीज़ का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप साउंड को इंक्रीज़ कैसे कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में ऑडियो कम आ रहा है, वॉल्यूम कम आ रहा है या फिर कोई भी दिक्कत आ रही है साउंड से रिलेटेड, तो इसको फिक्स करने के लिए जाएंगे आप सेटिंग पे, स्क्रॉल करेंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप इसको ऑन कर लेंगे, इंक्रीज़ कर लेंगे। ये आपके मीडिया का साउंड इंक्रीज़ हो गया, जैसे कि आपका मूवी वगैरह देखते हैं, वीडियो प्ले करते हैं और गाना वगैरह बजता है तो उसका साउंड है। और ये आपके रिंगटोन का साउंड है। जो रिंगटोन है इसको आप इंक्रीज़ कर सकते हैं, मैंने कम कर दिया, अचानक से गाना बजने लग गया। नोटिफिकेशन का आप यहाँ पे तेज कर सकते हैं, अलार्म का तेज कर सकते हैं। ये हो गई साउंड की प्रॉब्लम फिक्स कि आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी डुअली ऑटम्स में ये चीज़ आ जाती है कि जैसे स्मार्ट तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अगर मूवी वगैरह देख रहे हैं तो इसको आप यूज़ करेंगे तो ऐसा लगेगा कि जैसे सिनेमा थिएटर वगैरह में मूवी देख रहे हैं। स्टेरियो साउंड का इफ़ेक्ट देखने को मिलता है, क्लियर डायलॉग, सिनेमैटिक इफ़ेक्ट आपको देखने को मिलता है इसमें, एक्सपीरियंस, ठीक है। और अगर गेमिंग प्ले कर रहे हैं तो गेमिंग वाला लगा सकते हैं और यहाँ पे म्यूज़िक वगैरह सुनते हैं तो आप ये वाला लगा सकते हैं। इसमें आपका क्या है, परफेक्ट एकदम म्यूज़िक साउंड आ जाता है और जो भी इंस्ट्रूमेंट के साउंड होते हैं और सारी चीज़ें अलग-अलग आपको सुनाई देती हैं। ऐसा नहीं है खिचड़-पिचड़ की आवाज़ आती है, तो इसको आप ऑन कर लेंगे। इससे क्या होता है, जो बैक साइड में साउंड आ रहा होता है ना, मिक्स अप, वो सब नहीं आता है, क्लियर आता है एकदम। तो ये आप देख लेंगे कि जो चीज़ आप यूज़ कर रहे हैं वो आप ऑन कर लेंगे, बस सेलेक्ट कर लेंगे। और इसके बाद यहाँ पे इनके साउंड ऑन ऑफ करने हैं तो ये आप कर सकते हैं। डायल पैड का साउंड यहाँ से बंद कर सकते हैं, स्क्रीन लॉक का साउंड, स्क्रीनशॉट का साउंड, डिलीट का साउंड, फिंगरप्रिंट एनिमेशन साउंड, टच साउंड, ये सारे साउंड को आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे रिंगटोन आ जाता है तो और ये नोटिफिकेशन वगैरह आप चेंज कर सकते हैं। बस आपको कुछ नहीं करना है, बैक कर लेना है। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।